मैं अशोक कुमार जैन, आर के कॉलोनी, भीलवाड़ा रहता हूँ मैं। पिछले 15 से 20 दिन से मेरे को खांसी, जुकाम, बुखार और जुकाम की वजह से सर दर्द, पूरा बॉडी बॉडी पेन हो रहा था। और मैंने कई सारी दवाएं भी खाई है, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करने की कोशिश भी करी है, लेकिन मेरे को आराम नहीं मिला। फिर मैंने एक समाचार चैनल पर आपका विज्ञापन देखा। विज्ञापन देखने के बाद मैं इनके पास पहुंचा, तो मेरे को एक ही दिन में हाथों हाथ मुश्किल से 10 मिनट में लगभग 50% आराम मिल गया। और घर पहुंचा जीते जीते 95% आराम मिल गया। अगले दिन मुझे वापस थेरेपी के लिए आना पड़ा, क्योंकि मेरा हल्का सा जो 5% खांसी और कफ था, उसके लिए मैं दूसरे दिन वापस आया। तो मुझे अभी व्यक्ति से बिल्कुल रेडी हूँ, एकदम कंप्लीट।